अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अज असें लुडन मंडी लगती है पौधा लेते हैं। तो अज असी 5 बकरे भी खावे, मूँह खीरे ने सारे बिल्कुल तंदुरुस्त और सेहतमंद। देख लो तो सामने चारा वगैरह भी सही खा रहे हैं, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं। तो लंबे कान और चप्पे सिंगे माशाल्लाह और बिल्कुल तंदुरुस्त। सन 2021 की कुर्बानी तो लगन वाले ने देख लो माशाल्लाह, तो सामने चारा वगैरह भी सही खा रहे हैं, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं। तो गोटे तो चेक करा देने बिल्कुल, गोटे भी सही ने, कोई पानी वाले नहीं, ना कोई सज्जे ने। देख लो घर से रखे हुए हैं, घर च लैके आए हैं और मंडिया से सेल करते हैं। देख लो बिल्कुल तंदुरुस्त और सेहतमंद। जोड़े दोस्तों ने साढ़े चैनल को सबसक्राइब नहीं किया, साढ़े चैनल को सबसक्राइब भी कर लें, नाल घंटे दबा लें ताकि हर नवी आने वाली वीडियो तक पहुँचती रहे। बिल्कुल नजदीक कर जो तुम दिखा रहे हैं, इन्होंने कोड़ा चेक करो माशाल्लाह, गदरी आखे जो चप्पे सिंह ऐसी सफेद आखे जी माशाल्लाह, और नकोड़े वाले लंबे कान तकरीबन इन्होंने 18 तो 19 इंच इन्होंने लंबे करने। देख लो और जालर वाले माशाल्लाह की जालर चेक करो, जिस तरह कट्टे की जालर है और बिल्कुल बरीक पछा। भाई इन्हों का फोन नंबर ही तुम पुछ के दस देने और इन्हों का एड्रैस तुम पुछ के दस देने। देख लो तसली कर लो, देख लो घर के पल्ले जानवर ने, कोई मंडी का जानवर नहीं, घर चो लेंदे ने और मंडी ते इन्हों का सेल करते हैं। अगर कोई बचते फिर ऑनलाइन सेल करते हैं। देख लो बिल्कुल तंदुरुस्त और सेहतमंद और गदरी आखिर माशाल्लाह चेक करो। ये तकरीबन जो कान है 18 तो 19 इंच के लंबे कान है और बिल्कुल तंदुरुस्त सेहतमंद। अगर किसी दोस्त को पसंद आ जाए तो फोन पर रब्ता कर सकते हैं। फोन नंबर इन्हों का स्क्रीन पर चलता पे होना, इन्हों का फोन नंबर तुम पुछ के अस दस दें। अस्सलाम वालेकुम भाई, की नाम है अपना? तस्लीम नवाज। तो फोन नंबर अपना की है? 0307 74 72 750। फी पुठा की लाया इन्हें? 36,000 फी पुठा। फैना लेके अच्छा कहने फाइनल रेट नहीं है, बाटा रेट नहीं है। जो तुम फोन पर रब्ता करोगे इंशाल्लाह तुहाडे नाल मज़ीद प्यार मोहब्बत और कर लैणगे।